Many happy returns of the day नरेंद्र मोदी जी, हैप्पी बर्थडे टू यू। और आप जियो हजारों साल और आप हमेशा जीतते रहो और हमारे प्राइम मिनिस्टर बनते रहो। और जिस तरह से मेरे सर पे इतने डॉलर पैसे, मेरे हस्बैंड रितेश जो है वो यूके से बाहर रहे हैं, डोनाल्ड ट्रम्प, वैसे ही मैं चाहती हूँ कि इंडिया में भी हर किसी के घर में ऐसे मनी उनके सर पे गिरते रहे, उनके घर में आते रहें। जल्द से जल्द इंडिया में बहुत सारे पैसे आए और इंडिया में रिसेशन कम हो जाए। नरेंद्र मोदी जी, हमें आप पर बहुत विश्वास है। आप सबसे अच्छे नेता हैं, पिता हैं, हमारे पिता हैं और हमारे नेता हैं और हमारे पीएम हैं। वी टोटली बिलीव यू, वी इंडियंस बिलीव यू। हैप्पी बर्थडे टू यू नरेंद्र मोदी जी। और जितने भी लोग हैं हिंदुस्तान के, वो आप सबसे प्यार करते हैं, सब लोग आपसे प्यार करते हैं। और हम हाय रितेश, माय स्वीट हार्ट हस्बैंड, आई लव यू सो मच। डू यू नो दैट आज मोदी जी हमारे प्राइम मिनिस्टर का हैप्पी वाला बर्थडे है। एंड बेबी, प्लीज सेंड मी लॉट्स ऑफ पाउंड्स, डॉलर्स इन माई अकाउंट। आई वांट टू बाय ऑडी कार गिफ्ट टू मोदी जी। मोदी जी को मैं एक ऑडी कार देना चाहती हूँ। एंड आपको पता है ना कि मेरे बॉडी पे एक बटरफ्लाई है और आज उन्होंने अपने बर्थडे पर आमीन मोदी जी ने अपने बर्थडे पर कितने सारे बटरफ्लाई उड़ाए हैं। कबूतर उड़ाने का मतलब होता है पीस, बटरफ्लाई उड़ाने का मतलब क्या होता है आई डोंट नो। एंड बटरफ्लाई क्यों उड़ाए हैं आई डोंट नो। अब जल्दी से पैसा भेजो, पाउंड, डॉलर, लॉट ऑफ मनी। मोदी जी के लिए गिफ्ट लेनी है जल्दी से। हैप्पी बर्थडे टू यू मोदी जी। मोदी जी, हैप्पी बर्थडे टू यू।